जालौन में प्रदेश के जल शक्ति मंत्री स्वतंत्र देव सिंह ने सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव पर बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा कि देवबंद से जो आवाज आती है वह अखिलेश यादव बोलते हैं। जल शक्ति मंत्री लोह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति अनावरण के लिए कोच नगर पहुंचे थे, जहां उन्होंने पंचनानन चौराहे पर स्थापित सरदार पटेल की मूर्ति का विधि विधान से पूजन कर अनावरण किया। पत्रकारों से बात करते हुए उन्होंने कहा कि सरदार पटेल का सपना था कि वैश्विक स्तर पर देश का डंका विश्व में बजे। उनके सपने को देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साकार कर रहे हैं और भारत का डंका विश्व में बज रहा है। सरदार पटेल का पूरा जीवन किसानों के सम्मान के लिए था, महिलाओं के सम्मान के लिए। आज मोदी जी ने महिलाओं के लिए भी आरक्षण खोल दिया। इस लोकतंत्र में अब आने वाला समय लोकसभा सांसद में महिलाएं भी पूरा जाएंगी। अब पता लगा पूरा आरक्षण उनको उसका लाभ मिलेगा। आदरणीय सरदार पटेल का जो सपना था कि किसानों को सम्मान मिले, एमएसपी हो और किसान सम्मान निधि अपने पैरों, समय से खाद, समय से बीज, समय से पानी उनके खेत तक मिले। आज मोदी जी, योगी जी के शासन में वो मिले। सरदार पटेल का सपना था कि राष्ट्र एक सूत्र में रहे और दुनिया में जय जयकार। आज मोदी जी के नेतृत्व में आज पूरी दुनिया में भारत माता का जय, वंदे मातरम, इसका जय जयकार है। आज सम्मान मिल रहा है। तो सरदार पटेल के सपनों को कोई साकार कर रहा है और सबसे विश्व में सबसे बड़ी प्रतिमा ऊंची लगाने का किसी ने काम किया है, आदरणीय मोदी जी ने लगाया, सरदार पटेल। अखिलेश यादव की संभल की घटना में जो मारे गए लोग हैं, 4 लोग, उनको 5-5 लाख रुपए की घोषणा की और सरकार नहीं दे रही। लेकिन आप मेरे को बताओ, 14 के पहले या 17 के पहले क्या स्थिति राज्य की थी? गुंडों को महत्व देना, सिमी और जिन्ना को वकालत करने वालों को महत्व देना, जिन्ना से और सरदार पटेल की तुलना करना। यानी जब वो सत्ता में आते हैं, सत्ता में नहीं भी रहते हैं, जो समाज को तोड़ने का काम करता है उनका वह सम्मान करते हैं। इसलिए जनता ने नकार दिया है, उपचुनाव में भी नकार दिया है, आगे भी 2027 में नकार देगा। तो उनको यही करना है। जब सपा की शासन आई तो गुंडागर्दी, भ्रष्टाचार, लूट, एक परिवार और वंशवाद की पार्टी। भारतीय जनता पार्टी एक मिशन के लिए काम करती है। राजनीति उसका व्यापार नहीं है, मिशन है। एक गरीब को अपने पैरों पर खड़ा करना ही भारतीय जनता पार्टी का लक्ष्य है। आज करोड़ों लोगों का पक्का मकान बन सके, करोड़ों का शौचालय है और नियुक्तियों में भी राजभर से लेकर प्रजापति ऐसे ऐसे लोगों की नियुक्तियां हो रही हैं। सूची किसी मंत्री के नहीं जा रहा है। सपा शासन में सूची जाती थी। आज 6 लाख से 7 लाख से लोग नौकरी पा रहे हैं, सरकारी सूची नहीं है। आज दुनिया के लोग वो रोजगार कर रहे हैं और जमीनें कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार कुछ नहीं हो रहा है। तो उसका देन है मोदी, योगी जी, इसलिए खुशहाली है। तो सपा को लोगों ने नकार दिया है। अब वह जो संभल की घटना है, आपस में द्वंद्व युद्ध हुआ है, आपस में लड़े लोग, आपस में उसके लिए एक तरह का वर्चस्व की लड़ाई है। उसमें कहीं हिंदू भी नहीं है, उसमें शासन प्रशासन नहीं था। वो तो रोकने गए थे लोग कि किसी तरह आपस में न दंगा न हो। वो तो आपस में लड़ाई है। तो सपा का मुखिया भी वो जो काम कर रहे हैं, जो देवबंद से आवाज आ रही है, तो ये लोग वही करने वाले। इसी कारण जब सपा की शासन आता है तो कोई मुसलमान यादव को पीट देता है तो रिपोर्ट थाने में नहीं दर्ज होती है। बाकी तो जांच छोड़ दो, यादव को भी पीट देता है मुसलमान तो रिपोर्ट दर्ज राज्य में नहीं होती। कहीं कानून मतलब आते हैं तो उन्हीं दामाद के रूप में सरकार चलाते हैं, यानी उन्हीं का आतंक रहता है राज्य के अंदर। इसीलिए तो वापस आना नहीं उनको। और आदरणीय मोदी जी के, योगी जी में सबका साथ सबका विकास। आज मुस्लिम बस्ती में भी 200 मकान हम देते हैं, आज उनका भी पक्का मकान बन रहा है। शौचालय है, फ्री में अन्न ले रहे हैं लोग, आयुष्मान का 5 लाख का कार्ड है। इसलिए हम दोनों का मदद, न जाति, न क्षेत्र, न व्यक्ति, न परिवार, ऊपर उठकर, धर्म से ऊपर उठकर भी सबका साथ सबका विकास, सभी के विश्वास के साथ हम आगे बढ़े।